क्या तुम लोगों ने कभी अंडा दाल बर्गर ट्राई किया है? मैं बोर्ड बेसन की फूड स्ट्रीट में घूमते घूमते फाइनली नूरानी बर्गर को निकाला, जहां पर मुझे ये बर्गर मिला, अंडा दाल बर्गर। आपके भाई ने जब देखा ना, अंकल एक के बाद एक बर्गर बनाता जा रहा था, मैं ना समझ गया था बॉस के सीन ऑन है। मेरा मतलब बर्गर बहुत अंत लग रहा था, बस इंतजार था इसको टेस्ट करने का। फाइनली मैं अपनी मंजिल के बहुत ही करीब। जैसे लिया मैंने बाइट तो ऑसम यार, बिल्कुल पैसा वसूल। इतना महंगा भी नहीं था, मगर टेस्ट यार सच्ची मुच्ची में बहुत ही आला, बहुत ही कमाल। अंकल ने दिल खुश कर दिया भाई।